Hero Honda Splendor timing chain replacement. Full details. Hero Honda timing chain and timing setting. Cam chain replacement. First, remove this coil plate. Neutral switch connection. चेन टेंशनर को पहले निकालना पड़ेगा। चेन निकालने से पहले ये चेन को टेंशन दे के रखता है। इसको निकालेंगे तो चेन निकालने में आसानी होगी। और हम पिस्टन को टॉप कंडीशन में रखेंगे TDC में। और ये वाला सेंटर में रबर व्हील आएगा। इसको निकाले बगैर चेन बाहर नहीं आएगा। इसको निकाल लेंगे। इस तरह रबर व्हील को बाहर निकाल लिया है। ये देखिए, इसमें चेन का मार्क घटा हुआ है। इसको हम रिप्लेस कर देंगे। और ये चेन को निकाल लिया है। ये चेन बहुत लूज हो गया है। इस चेन को नया डालना पड़ेगा। इस चेन से इंजन आवाज़ बहुत करता है। ये नया वाला किट है। ये ओरिजिनल हीरो होंडा का किट है। इसको हम पहले चेन लगा लेंगे इस वायर की मदद से। इस वायर को ऐसे लगाने से इंजन का वो चेन रहता ना, डालने में इजी हो जाएगा ऐसे।
ये रबर यहाँ से घटा हुआ है और हार्ड भी हो गया है, इस रबर को भी बदल लेंगे। ये सेट में आ जाएगा, टाइमिंग चेन किट में आपको मिल जाएगा। ये नया वाला रबर है, इसको हम लगा लेंगे। ये चेन को टेंशन दे के रखता है, इसे चेन टेंशनर बोलते हैं। ये देखिए फ़र्क, देखिए नया वाला। इस रबर व्हील को हम लगा लेंगे। ये थोड़ा सा दिक्कत होगा लगाने में, लग जाएगा, थोड़ा मुश्किल रहेगा। लॉक प्लेयर की मदद से इसको लगा लेंगे। ये रबर व्हील को हम सेट करके, इसका होल सेट करके इधर बोल्ट को लगा लेंगे। इसमें जो ये एल्युमिनियम वॉशर है, ये बहुत ज़रूरी है। ये ना डालेंगे तो ऑयल लीकेज हो जाएगा। अच्छे से बैठ गया है, घूम रहा है, अंदर से फ्री है व्हील वो। फिर से हम थोड़ा टाइमिंग एडजस्ट कर लेंगे, पिस्टन को टॉप कंडीशन में रख लेंगे। ये जो की है बिना मैग्नेट लगाए पहले से, ये की को इसको मैच करना है। ये पिस्टन टॉप कंडीशन में है। टाइमिंग स्प्रॉकेट को हम लगा लेंगे टाइमिंग एडजस्ट करने के लिए। टाइमिंग को सेट कर लेंगे। देखिए ये जो डॉट है, ये इस कट को मैच करना चाहिए एकदम से। थोड़ा आगे भी थोड़ा पीछे भी नहीं होना चाहिए, एकदम आगे रहना। ये जो की है मैग्नेट की, वो इसको ऐसे आएगी। बाद में हम फिर से मैग्नेट लगा के भी चेक करेंगे एक बार। रबर व्हील को लगा लेंगे, टेंशनर, ये चेन को टेंशन दे के रखती है रबर व्हील।
हम ये जो टेंशनर है उसको लगा लेंगे नया स्प्रिंग लगाकर। इसे पुश रॉड बोलते हैं हमारी भाषा में। इसको थोड़ा ऑयल लगा के ऐसे लगा लेंगे। नया रबर लगाया हुआ था पहले से ही, ऐसे लगा के स्प्रिंग लगाएंगे नया वाला। ये जो आगे जो बारीक वाला आता है ना, वो ऊपर जाएगा, पंप में बैठेगा और इसमें एक बोर्ड लग जाएगा एल्युमिनियम वॉशर के साथ। बिना वो वॉशर के ऑयल लीक करने लगेगा। फोर्टीन साइज का रिंग स्पैनर में टाइट हो जाएगा। ये रबर वोरिंग है, इसको नया लगाना चाहिए। फिलहाल मेरे पास नहीं है, मैं कल लगा लूँगा। ये स्क्रू के लिए है, जो स्क्रू बैठता है उसको वहाँ से ऑयल ना लीक करे, इसलिए ये वोरिंग बहुत ज़रूरी है, दोनों ऊपर नीचे। और मेन बात, जब भी चेन बदलेंगे तो यहाँ पे ऑयल पंप करना पड़ेगा। यहाँ पे ऑयल पंप नहीं करोगे तो साउंड करने लगेगा इंजन में, चेन डाल के भी बेकार हो जाएगा। यहाँ पे ऑयल प्रेशर देना है, वो दबा के ज़ोर से। आपके पास पंप ऑयल रहेगा तो आप पंप कर सकते हो, उसमें और भी अच्छा हो जाएगा। क्योंकि मेरा पंप भी ख़राब है। इसे दबा के उसमें ऑयल भर के ना ऐसे बाहर आना चाहिए, डाल के उसको बोल्ट लगा दो। सील को भी बदलना है। चलिए, काफ़ी रात हो गई है तो अभी दुकान नहीं रहेगा, इसलिए मैं ऐसे ही लगा के टाइमिंग कंफर्म कर रहा हूँ। तो ऐसे प्लेट लगा के मैग्नेट लगा के सिर्फ टाइमिंग कंफर्म करने के लिए। अभी मैंने फिटिंग नहीं किया है, तो टाइमिंग कंफर्म कर रहा हूँ। टाइमिंग चेन लगाया है ना, इसलिए टाइमिंग को पक्का रखना चाहिए। थोड़ी सी भी टाइमिंग गलत होने से वाल्व हेड में जो वाल आता है वो बेंड होने के चांसेस रहते हैं। टाइमिंग का बहुत ध्यान रखना चाहिए। ये जो टाइमिंग है, एक ये हीरो होंडा में ऐसा है कि टी को मैच करना पड़ता है। वो कट है ना, उसको टी को मैच करना पड़ता है। बहुत दूसरे गाड़ियों में सब में वो जो बाजू में लाइन है, वो लाइन को मैच करते हैं। इससे ये गाड़ी में थोड़ा आगे पीछे हो जाएगा। इसमें टी को मैच करना है। थैंक यू वॉचिंग के लिए। सब्सक्राइब ज़रूर करिए।